अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हमारे पास एक छोटा सा मसला है, आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। ये फ़ोन है, कस्टमर का कहना है कि इसका स्क्रीन हमने चेंज किया था, अभी स्क्रीन ख़राब है, तो दोबारा स्क्रीन चेंज करने के लिए आया है। तो कस्टमर का कहना है कि इसका पहले रिंगर का मसला आप चेक करो, उसके बाद स्क्रीन चेंज करना है। तो इसके रिंगर में ये मसला आ रहा है, देखो, ये आप सुन सकते हो। तो इसके रिंगर में ये मसला है। तो अब ये मसला अक्सर स्क्रीन चेंज होने के बाद आता है। जब आप स्क्रीन चेंज करोगे तो आपके साथ ये मसला आ सकता है। तो इसका हमारे पास बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। चलो फ़ोन को फटाफट खोलते हैं और चेक करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर है जो हमारी साउंड आईसी है ना, ये हमारी साउंड आईसी है। और यहाँ पर ये जो हमारे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, इसको हमारा आता है वी बेट, जो कि जब आप मीटर से चेक करोगे तो इसको वी बेट मिल भी अभी आ रहा है, ठीक है। वी बेट बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है यहाँ पर फिर भी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता। अब हमने क्या करना है कि यहाँ पर हमारा ये आप देख सकते हो, ये टीपी जो है यहाँ पर लिखा है हमारा वी बैट, आप देख सकते हो। और ये वी बैट हमारे बैटरी का प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो सिंपली जैसा कि मैंने जंपर लगाया, आपने भी ऐसा जंपर लगाना है। और इस वाले आईसी के पास जो कैपेसिटर लगा हुआ है, इस पर आपने ये टच करना है। तो इस आईसी को हमारा वी बैट जो होता है वो बिल्कुल परफेक्ट मिल जाएगा। ये देखो। तो चलो अब चेक करते हैं। हमने तो वी बैट दे दिया इसको। अब फ़ोन को फिक्स करते हैं और आपके साथ कुछ शेयर करते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया कि नहीं। ये आप देख सकते हो, बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन था। इसका बिल्कुल प्रॉब्लम फिक्स हो गया। तो इसके बाद हम स्क्रीन को भी चेंज करेंगे। पर सिर्फ ये जो मसला था, ये आप लोगों के साथ शेयर करना था। ऐसी मज़ीद अच्छी अच्छी ट्रिक्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो का लाइक ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सी यू नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़।